आज हम मछली मारने के लिए जा रहे हैं। अभी रास्ते में वहाँ पहुँचने के बाद तुम्हें दिखाएंगे। अब बीच बीच में रास्ते भी दिखाते हैं कि कैसे कैसे रास्ते जा रहे हैं। Halo. Tegus tuh. बारिश आ गया तो वहाँ पे रुकेंगे और बात के नीचे रुक रहे हैं दीदी लोग। लगभग हम अभी पहुंच चुके हैं। थोड़ा सा नीचे जाके वहीं पे मारेंगे मछली। पहुंच गए हैं और स्टार्ट कर दिया हमने मछली मारना, मतलब पानी खाली करना स्टार्ट कर दिया। बच्चे अभी भी सफाई कर रहे हैं और ये पाइप से पानी उधर जा रहा है, देखो वहाँ से पानी निकल रहा है। This is called mas. Tening yang guys, chop. Konon farming. अब रेस्ट टाइम हो चुका है और ये दीदी लोग अभी खाना बना रहे हैं हमारे लिए। दिन को यहीं पे भोजन करके हम फिर मछली मारेंगे। और अभी यहाँ पे चावल बनाएंगे दीदी लोग और नीचे मेरे भैया लोग बैठा हुआ है। Sprite kayak situ motor. Ini kan tintin dulu mana? चलो बात खाओ। खाना खा के दूसरा जगह का निकल जाल बोला है और मछली मारेंगे। डोरा स्टार्ट हो गया मछली मारना डोरा शुरू कर दिया। बाबू दुकान है दवाई खाए थे। अभी हम वापस जा रहे हैं।